अल्लाह से हर चीज के लिए दुआ मांगा करिए। अगर आप परेशान हैं, डिप्रेस्ड हैं, कंफ्यूज्ड हैं, आपको एंजाइटी होती है या आपको कुछ चाहिए या आपको सुकून की तलाश है, अल्लाह से मांगिए, क्योंकि अल्लाह के सिवा और कोई आपकी मदद करने के लायक नहीं। सिर्फ अल्लाह पे डिपेंडेंट होना सीखिए, किसी और इंसान पर नहीं। अल्लाह आपकी मदद के लिए जरिए पैदा कर देगा, क्योंकि अल्लाह आपके लिए काफी है।